आज जिस पौधे के पास में, जिस पौधे के साथ में मैं बैठा हुआ हूँ, यह पौधा है जिसको बोलते हैं धतूरा स्ट्रामोनियम। यह धतूरा पूरा देश में प्रत्येक देशवासी जानता है। इसको मदन उन्मत्त शिवप्रिय, मंदमोही आदि नामों से संस्कृत में जाना जाता है। तो आइए इस धतूरे के संदर्भ में, क्योंकि अभी तक हम आपको एक पौधे के विषय में बहुत सारे प्रयोग बताते रहे हैं और बहुत सारे मेरे भाइयों मेरी बहनों का यह आग्रह भी है कि हम बहुत ज़्यादा बताने की अपेक्षा जो प्रामाणिक हैं, जो सरल है, जो आप आराम से प्रयोग कर सकते हैं, उन लाभों को, उन गुणों को आप तक पहुंचाने का यह हमारा प्रयत्न रहेगा। क्योंकि हमारा प्रयत्न है आप इन जड़ी बूटियों का प्रयोग अपने जीवन में कर सकें, इसके लिए हम प्रयत्नशील हैं। हम इसके लिए प्रयत्नशील नहीं हैं कि आपको बहुत सारे गुणों को बता दें और पता चला कि आप उनमें से थोड़े भी प्रयोग नहीं समझ पाए। तो मैंने जो धतूरे के कुछ प्रयोग जो किए हैं, उन्हीं प्रयोगों के संदर्भ में आइए हम करते हैं चर्चा और बढ़ाते हैं अपने जानकारी और अपने ज्ञान को और दूर करते हैं रोगों को। यह धतूरा अस्थमा के रोगियों के लिए बहुत ही रामबाण है। धतूरे का सीधा इसके बीज का प्रयोग या ज़्यादा सेवन करने से यह पागलपन की स्थिति भी ला देता है। यह एक विष भी है। यह जो आयुर्वेद के अंदर विषैली पौधों का जो गणना की गई है, उनमें धतूरा भी आता है। इसीलिए प्रयोग करते समय सावधानी से हम प्रयोग करें। जो अस्थमा के रोगी हैं, जिनको श्वास की बीमारी है, जिनको कफ की शिकायत है, उनके लिए यह धतूरा रामबाण है। पर उसका जो प्रयोग है हम उसको थोड़ा सा अच्छी तरह से हम समझने का प्रयत्न करें। इसके फल को, धतूरे के बीजों को और उसके थोड़े ये सूखे हुए पत्तियों को छाया में सुखा लें। पत्तियां और फल दोनों को बराबर मात्रा में लेकर के आप उसको कुचल करके मिट्टी के हंडिया में, छोटी मिट्टी के हंडिया में उसको आप डाल करके कपड़ मिट्टी करके, जिससे उसको आप उपलों में कोयले के अंगार पर, जलती हुई अग्नि पर उसको रख दें हंडिया को। जब अच्छी तरह से वह हंडिया के अंदर भस्म बन जाए धतूरे का, उसको आप निकाल करके रखें। इसको ध्यान रहे कि आधे ग्राम से ज़्यादा मात्रा आपको नहीं लेनी है। आधे ग्राम से भी कम 1/4 ग्राम भी ले लेते हैं तो उस राख को, उस भस्म को आप शहद मिला करके आप प्रातः सायं चाटेंगे तो आप देखेंगे यह कफ के लिए, अस्थमा के लिए बहुत ही अचूक और बहुत ही दिव्य यह प्रयोग है। जिनको अस्थमा का अटैक पड़ रहा हो उस समय पर इसको आप धतूरे के पत्तों को पाउडर करके, उस पाउडर को तंबाकू की तरह चीलम में रख करके यदि आप उसको पीते हैं तो इस तरह से पीने से आप देखेंगे जिनको इनहेलर लेना पड़ता है और अस्थमा का अटैक पड़ता है, उनके लिए इससे तुरंत एकदम फर्क पड़ेगा और बहुत यह प्रभावशाली है। हालांकि धूमपान जो प्रारंभ हुआ था वह आयुर्वेद में चिकित्सा की दृष्टि से इसको शुरू किया गया था, परंतु आज धूम्रपान सिर्फ व्यसन के लिए किया जाता है।